ये जो प्ले मैं सुनाने जा रहा हूँ ये एब्सर्ड है लेकिन इसका एक पस मंज़र है जिसकी शायद हर शख्स तस्दीक कर सकता है वो ये कि ए आई ने एक मरहले पर आकर मसनू इंसान बनाने में कामयाबी हासिल कर ली और फिर मसनू उसके बनाए हुए इंसानों ने दुनिया पर कब्ज़ा कर लिया तकरीबन और एक आध इलाक़ा ही बाकी रह गया और इन इन्स, असली इंसानों की अक्सरियत भी उनके ट्रांस में आ गई और उन्हीं की तरह मशनू बनने के अमल को पूरा करने में लगी हुई है तो इस इस, इस पूरी रुदात को इस प्ले में जैसे बताने कोशिश की है कि मुजामत कहाँ हो रही है कौन सा इलाक़ा है जो अभी एआई आई मसनू इंसानों की यलगार से महफूज़ है और कितने इंसान असली इंसान रह गए हैं जो अभी मसनू इंसानियत के नर वो के कब्ज़े में नहीं आए तो इस प्ले का है सात दिन इसका मरकजी किरदार एक ही है लेकिन उसके ओहदे अलग अलग हैं लिहाजा ये किरदार तीन जैसे कहलाएंगे मरकज़ी किरदार इसका चीफ़ सोल्जर है वही वजीर आजम है वही लॉर्ड जज है तो बहरहाल हम इसको तीन किरदार के तौर पर बयान करेंगे और इन इसका एक ही होना इसके डिस्क्रिप्शन से वाजे हो जाएगा पहला किरदार है चीफ सोल्जर सरबरा नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड कंबाइंड आर्म सर्विसेज। दूसरा किरदार है वजीर आजम सरबरा नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड कंबाइंड आर्म सर्विसेज तीसरा है लॉर्ड जज सरबरा नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड कंबाइंड आर्म सर्विसेज दीगर किरदार हैं वो ज्यादा हैं जल्दी जल्दी उसे सुना देता हूँ अपोजिशन लीडर वाइस चांसलर चेयरमैन नेशनल सीक्रेट एजेंसी वजीर दाखला, वजीर दिफा एंकर सहाफ़ी टिक टॉकर पहला एक्ट मशनू इंसानों की आलमगीर यलगार रोकने के लिए नॉर्थ सेंटेनल आइलैंड की सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ नेचुरल एंड ह्यूमन साइंसेस की एक्डेमिक काउंसिलफाकी काबीना और आला अदलिया का मुश्तरका हंगामी इजलास पिंग पोंग की तिरानवे मेज़ें जोड़कर बनाई गई मीटिंग टेबल चार सौ ग्यारह पर चार सौ दस शुरका। खाली कुर्सी पर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की तख्ती इजलास का वक्त हो गया नॉर्थ सेंटेनल आइलैंड में वक्त की सख्त पाबंदी की जाती है यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने कार्रवाई का आगाज किया ही था कि लॉर्ड जज ने अपना माइक खोल लिया डायलॉग लॉर्ड जज अटेंशन अटेंशन ब्रेकिंग न्यूज वजीर आजम साहिबा वजी आजम नहीं रही वजीर खजाना जो वजीर आजम का बड़ा भाई है वजीर आजम साहेबा का बड़ा भाई क्यों लॉर्ड जज जो वजीर आजम साहिबा के सबक शौहर हैं क्योंकि ऑनरेबल चीफ सोल्जर ने भी उन्हें तलाक दे दी है ढाई घंटे बाद इजलास का दोबारा आगाज वजीर जमहूरियत चीफ सोल्जर के खालू इजलास दोबारा शुरू किया जाता है इज्जत माँब लॉर्ड जज साहब लॉर्ड जज पेट पर हाथ फेरते हुए जो कुछ हुआ आइन की हकीकी मंशा के मुताबिक है वजीर ख़जाना गुस्से से क्या क्या आइन के मुताबिक है जनाब आली लॉर्ड जज गाली थप्पड़ तलाक बरतरफी और भी बहुत कुछ वजीर दाखला लॉर्ड जज के बहनोई लॉर्ड अब आइन क्या कहता है लॉर्ड जज सीट से उठकर ड्रामाई अंदाज में बायां हाथ सीने पर रखे आगे को झुककर और दाएं हाथ से वीआईपी रूम की तरफ इशारा करते हुए ये बताने आ रहे हैं आईन के मुहाफिज, आइन के सरपरस्त आली जनाब सल्तनत मब चीफ सोल्जर साहेब तालियों सीटियों की गूंज में चीफ सोल्जर की आमद डायलॉग चीफ सोल्जर वजीर आजम की कुर्सी पर बैठते हुए बहुत मोहब्बत बहुत मोहब्बत बस अब बैठ जाए लॉर्ड जज ने चीफ सोल्जर से दायमी वजारत उजमा का हलफ लिया चीफ सोल्जर ने लॉर्ड जज को ता हयात एक्सटेंशन दी इजलास खत्म दूसरा एक्ट अगला दिन सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ नेचुरल एंड ह्यूमन साइंसेस के वाइस चांसलर का ऑफिस मुनासिब हद तक छोटा कमरा दीवारों पर नारियल की छाल से बने वॉल पेपर रंगीन रेत का फर्श सालिम सीपियों से बनाई हुई एक कदरे गोल मेज और चार कदरे चौकोर कुर्सियाँ डायलॉग वाइस चांसलर कम एंड प्लीज तीन आदमी आते हैं तीन कुर्सियों पर बैठ जाते हैं छोटे कद वाला साहफी है दरमियाने कद वाला टीवी एंकर और लंबे कद वाला टिकटॉकर डायलॉग वाइस चांसलर आप लोगों का तारुफ ना हो जाए एंकर बुरा सा मुंह बनाकर तारुफ तो फिर आप टीवी नहीं देखते सहाफ़ी गुर्रा कर और अखबार भी नहीं पढ़ते वाइस चांसलर घबरा कर मेरा मतलब था टिकटॉकर मुस्कुरा कर टी वी नहीं देखते कोई हरज नहीं अखबार नहीं पढ़ते अच्छा करते हैं लेकिन सोशल मीडिया और वो भी टिकटॉक साफी गुस्से से ये कोयले की कान का वाइपर सांस फूल गया टीवी एंकर और गोल पानी का लंबा कैंचुआ वाइस चांसलर बहुत शुक्रिया हो गया पूरा तारुफ। टिकट कर वॉकआउट कर जाता है वाइस चांसलर यह कहाँ जाएगा नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड इंसानियत की आखिरी पनागा है टीवी एंकर और निस्वानियत की भी सहाफी हैरान होकर इंसानियत और निस्वानियत दोनों एक नहीं है क्या एंकर नाराजी से दो कभी एक हो सकते हैं वाइस चांसलर उकता कर कमरे से निकल जाता है बाहर मौजूद पुलिस अफसर कमरा डबल लॉक कर देता है वाइस चांसलर घबराकर आप यहां पुलिस अफसर सरगोशी में सर ये लोग मशनू इंसान हैं वाइस चांसलर मुझे शायद रेस्ट रूम जाना है पुलिस अफसर गुड लक सर, सर एक्स थ्री कौमी सलामती कौंसिल का खासुल खास ख़ास इजलास सदारत चीफ सोल्जर वजीर आजम नॉर्थ सेंटेनल आइलैंड एजेंडा चार मसनू इंसानों की गिरफ्तारी और लॉर्ड जज के अगवा के बाद नॉर्थ सेंटेनल आइलैंड की फौज अदलिया हुकूमत और हजब इख्लाफ का मुतफ़ा अमल डायलॉग चीफ सोल्जर वजीर अजम तीनों के कवायफ पेश किए जाएं। चेयरमैन नेशनल सीक्रेट एजेंसी वजीर आजम के हमसुल्फ और चीफ सोल्जर के छोटे भाई सर सहाफ़ी का नाम नादिर शाह वतन अफगानिस्तान उम्र तेईस बरस चीफ चीफ सोल्जर असली चेयरमैन न असली न मसनू चीफ ठीक दूसरा चेयरमैन दूसरा मसनू है टीवी एंकर नाम जाबिर हयान वतन पाकिस्तान उम्र इक्यावन बरस वजीरे दाखला वजीर आजम के मंझिले भाई इस पे गौर करते रहेगा कि रिश्तों में कहीं वजीर आजम का है कहीं चोई चीफ़ सोल्जर का है यानी एक ही के वज़ी दाखला वज़र आजम के मंजिले भाई पाकिस्तानी ये तो खतरनाक हो सकता है चीफ़ चीफ, चीफ सोल्जर पाकिस्तानी सिर्फ़ पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक होता है वजीर दाखिला शुक्र है चेयरमैन और तीसरा टिक टॉकर है नाम साम नरी मानी वतन ईरान उम्र छियालीस बरस वजीरफ दिफा चीफ सोल्जर का नया साला। ईरानी असली तो नहीं चेयरमैन नहीं मसनू है चीफ सोल्जर सदारत से कुर्सी सदारत से उठे नींद भगाने के लिए दस बीस कदम चले और लॉर्ड जज की खाली कुर्सी पर बैठ गए चीफ सोल्जर डायलॉग लॉर्ड जज अगवा क्यों हो गए चेयरमैन क्योंकि वो मौके वारदात पर तन्हा थे चीफ सोल्जर मौके वारदात चेयरमैन नेशनल सीक्रेट एजेंसी सर एक अपार्टमेंट वहां अंधेरा भी था चीफ सोल्जर लॉर्ड जज की बाजियाबी के लिए क्या कोशिशें की जा रही हैं चेयरमैन सर उनकी बाजियाबी चौदह साल बाद हो जाएगी चीफ सोल्जर पक्की बात चेयरमैन जी सर बिल्कुल पक्की चीफ सोल्जर तो फिर चौदह साल के लिए वक्फा ठीक है गाउन और हुड लाया जाए जब तक के लिए लंच ब्रेक वक्फा खत्म चीफ सोल्जर वजीर आजम को लॉर्ड जज का गाउन पहनाया गया हुड सर पर जमाया गया लकड़ी की हथौड़ी भी कुर्सी सदारत के सामने रख दी गई हाजरीन पर सत्ता तारी है बाहर से दरवाजा पीटने की आवाजें वजीर दफा चीफ सोल्जर वजीर आजम के कान में अपोजिशन लीडर चीफ सोल्जर गुस्से से बांधा नहीं था अपोजिशन लीडर चिघाड़ता हुआ आया और लॉर्ड जज की खाली कुर्सी पर बैठ गया चीफ अपोजिशन लीडर से आपको बाद में मना लेंगे कुछ संगीन मामलात निपटाने हैं इजाजत अपोजिशन लीडर ने गुस्से की शिद्दत से अपनी जबान चबा डाली खून के छींटे चीफ सोल्जर पर भी पड़े इजलास ताहुकम सानी मुलतवी अगला दिन वज़र आजम ऑफिस में हंगामी प्रेस ब्रीफिंग डायलॉग वजीर दिफा हम सोच भी नहीं सकते थे कि नॉर्थ सेंटेनल आइलैंड में मसनू इंसान घुस आएंगे एक रिपोर्टर वो तीन दरअदास तो पकड़े जा चुके अब वज़ी दिफा रिपोर्टर को डांटते हुए बीच में मत बोलो वरना तुम्हारा मुआयना भी तो ए, एक एडिटर सीनियर एडिटर सर बच्चा है मुआफ कर दीजिए वजीर दफा ठीक है मैं ये बताने जा रहा था कि वो तीन नहीं चार हैं एक चीफ एडिटर बेताबी मुआफ चौथा कौन वजीर दिफा अपोजिशन लीडर हाल में सन्नाटा छा गया वजीरे दिफा ने घड़ी देखी माइक ऑफ किया कुर्सी छोड़ी खुदा हाफिज कहा और चला गया अगला दिन सुपर कोर्ट ऑफ द सुप्रीम जस्टिस लॉर्ड जज का चैम्बर फुल कोर्ट चीफ सोल्जर का मुंतजिर लॉर्ड जज के लिबास में चीफ सोल्जर की तशरीफ आवरी फुल कोर्ट तालियाँ फुल कोर्ट गुलपाशी मगर दस्त बोसी फर्दन फर्दन चीफ सोल्जर लॉर्ड जज की कुर्सी संभाल कर बहुत शुक्रिया तशरीफ रखिए मसनू इंसानों का खतरा बढ़ता जा रहा है वक्त कम है सेकेंड सीनियर मोस्ट जज यस सर हमें आपकी मसरूफियत का कुछ कुछ अंदाजा है चीफ गुड लफ कौन लेगा थर्ड सीनियर मोस्ट जज वजीर आजम फोर्थ सीनियर मोस्ट जज मेरा ख्याल है चीफ सोल्जर मेज पर दो माइक रख दिए गए आठ मिनट बाद चीफ सोल्जर वजीर आजम लॉर्ड जज भी बन गए अगला दिन नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड सुपर कोर्ट ऑफ द सुप्रीम जस्टिस का फुल कोर्ट जजमेंट जजमेंट नंबर वन अफगान सहाफी को न असली न मसनू होने के दोहरे जुर्म में साउथ कैनेबल ड्राई लैंड में छोड़ दिया जाए जजमेंट नंबर टू दूसरा फैसला पाकिस्तानी टीवी एंकर ईरानी टिकटॉकर और आईलैंड के अपोजिशन लीडर को मशनू इंसान होने के जुर्म में बारी बारी ब्लैक वेल के हल्क में ठूंस कर उसका मुंह सी दिया जाए अगला दिन दोनों फैसलों पर अमल हो गया साउथ कैनेबल ड्राई लैंड असली था ब्लैक वेल मसनू निकली ये जनाब यहां खत्म हो गया इसमें बताना भी पड़ता है कि अब खत्म हो गया है ये जो प्ले पड़ा है सात दिन इसमें मैं चाहता हूं कि इसकी इसकी मानवियत जो मेरे पेश नज़र थी वो कम से कम बहुत मुख्तर सही लेकिन सुनने वालों तक मुंतकिल हो जाए वो ये कि तारीख़ और इंसान की कशाकश में अगर इंसान इंसान बिल्कुल ही बेबस हो जाए तो फिर उसकी सिचुएशन को उसकी बेबसी से बनने वाली सिचुएशन को एब्सर्डाइज किए बग़ैर ना समझा जा सकता है ना दूर किया जा सकता है तो इस प्ले में हमने भी गोया एक पैगाम देने की कोशिश की है वो तमाम उस, उ, उस मुल्क को उस सोसाइटी को और तमाम इदारों को चलाने वाली सब क़वतें वो एप्सर्ड हो जाती हैं वो जोकरों के कब्ज़े में चली जाती हैं तो जोकर अगर ताकत पा लें तो फिर उनको उनकी ताकत और उसके फौरी कॉन्टेक्स्ट और उसके नतज को जब तक हम एपसर्डाइज़ नहीं करेंगे उसमें छुपे हुए अलमिये को समझ नहीं पाएंगे या उसमें पोशीदा ख़तरे का जो ख़तरे जवाल नहीं है ख़तरे मर्ग है उसका दुरुस्त इधरक नहीं कर पाएंगे तो ज़रास इस पहलू से भी इस प्ले का जायज़ा ले लीजिएगा